चला कि ये मियामुरा को डेट कर रही है। क्या बात कर रही है उस मिस्टर सैड टाइप लड़के को? ये होरी को क्या हो गया है? उसका तो टेस्ट ही खराब है। और यार एक बात बता, क्या ये बात सच है कि तू मियामुरा को डेट कर रही है? हाँ कर रही हूँ मैं। क्या बात कर रही है? तूने जिन लड़कों को रिजेक्ट किया वो रो रहे होंगे सबके सब। इतने भी लड़कों को रिजेक्ट नहीं किया। कम ऑन, अब हमसे कुछ छुपा नहीं है यार। तेरा हबी कहाँ पर है? पता नहीं यार। अरे वो स्कूल बंक तो नहीं कर रहा आज? अबे आ जाएगा मियामुरा लंच के बाद। मार क्यों रहा है तो यार? तेरे बिना समझूंगी फीलिंग है कौन जट दी मैं तेरा ब्लड गोरिए तू बैकबोन जट दी